सो फाइनली गाइज वो टाइम आ गया है, वो दिन आ गया है जिसके लिए मैंने भाई जीटी खरीदी थी। भाई साहब इस साउंड को सुनने के लिए मतलब मैंने बहुत मेहनत करी है, बहुत सेक्रीफाइस भी करी है। सो नाउ इट्स टाइम। और तो मैंने कौन से एग्जॉस्ट मंगाए? मैंने मंगवाए हैं रेड रूस्टर परफॉर्मेंस भाई साहब, और उसके साथ मैंने मंगवाया है सो गाइस हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं BMZ का एयर फिल्टर। गाइस एक एग्जॉस्ट निकल चुका है, फाइनली अपने दोनों एग्जॉस्ट निकल चुके हैं और अब बारी है अनबॉक्स करने की इनको सुंदरों को भाई। RRP क्या शाइन मार रहे हैं भाई, चेक करो। नाउ इट्स द टाइम ब्रदर।